व्हाट्स अप गाइस, मेरा नाम है अंशु कुमार। आज मैं अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ क्लासमेट ऑक्टेन नियॉन। तो आपको पता होगा मेरा दोनों नाम एक है कि अंशु कुमार और एक है काजू कुमार। तो आप मेरे काजू कुमार चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक जरूर कीजिएगा। बिना किसी देरी के हम सब अनबॉक्स करने वाले हैं। ओके, तो ये मैंने अमेज़ॉन से मंगाया है। ये नाइफ निकाल लेता हूँ इसे अनबॉक्स करने के लिए। गाइस ये आप देख सकते हैं, ये अमेज़ॉन से है। यहाँ लिखा है रेट योर डिलीवरी www.amazon in your orders। और ये अमेज़ॉन से स्माइल बना हुआ गाइस, आपको देख सकते हैं गाइस। अब बहुत अच्छा लगा, बिना देरी के ऐसे अनबॉक्स करने वाले हैं। तो देख सकते हैं गाइस, बहुत अच्छा है पैकिंग इनका। आगे से भी देख लीजिए गाइस, देख सकते हैं गाइस। ये मैं करूँगा और ये पीछे से भी आप देख सकते हैं। चलिए बिना देरी किसी गाइस, ये अनबॉक्स हो गया है आई थिंक। यहाँ से आ देता हूँ। हाँ हो गया गाइस। देख सकते हैं, मैं ये पैकेजिंग को पूरा फाड़ देता हूँ कि आपको दिखाई दे। और गाइस मैं ये ले लेता हूँ। ये है ऐसे कि क्लासमेट ऑक्टेन नियॉन बॉडी। और मैं आपको बताता जाऊँगा, ये इसके अंदर कुछ नहीं है, ऐसे साइड फेंकते हैं। और अब गाइस ये देख सकते हैं आप, ये थोड़ी देर पहले ही आया है पर। और ये देख सकते हैं गाइस, ये देख सकते इसमें 5 कलर है। एक ये येलो है, एक पिंक, एक ब्लू और एक ग्रीन और एक ऑरेंज है। और ये क्लासमेट ऑक्टेन है। मुझे क्लासमेट के प्रोडक्ट्स बहुत अच्छे लगते हैं गाइस। तो बिना किसी देरी के हम सब खोलते हैं गाइस। इसे मैं नाइफ से खोलना चाहूँगा इसे। तो गाइस अब देख सकते हैं, पीछे भी देख सकते हैं। ये नेट क्वान्टिटी 5 जेल पेन्स, इंक कलर ब्लू, MRP 50 रुपये। गाइस ये 50 रुपये पर ऑफर चल रहा था, तो ये 43 रुपये का मेरे को मिला है। तो ये पैक हुआ है 7/2022। ओके गाइस, मुझे अनबॉक्स करना चाहिए इसे। और ये है जो नहीं रहना अच्छे हमें लगाना पड़ेगा आपको। गाइस देख सकते खुल रही है, बहुत टाइम गाइस। यहाँ से इसमें अनबॉक्स होगा। वाओ गाइस, इसका कलर कितना अच्छा लग रहा है गाइस। देखिए मैं इसे अनबॉक्स करता हूँ गाइस। ये है, देख देता हूँ मैं इसे गाइस। देखिए इसे मैं अनबॉक्स कर रहा हूँ। और गाइस हम सब इसे इस सारे पेन को चला के भी देखेंगे एक बार कि कैसे चलते हैं। ये सारे के सारे कलर ब्लू में है। तो आप देख सकते हो गाइस, पहला पेन निकालने वाला हूँ मैं ऑरेंज कलर का। गाइस देख सकते हैं मैंने अनबॉक्स कर दिया। देखिए अब मैं इसे निकालने वाला हूँ। तो गाइस पता नहीं बहुत पसीना आ रहा है गाइस। ये मैं निकालता हूँ इस नाइफ से। एक पेन को फर्स्ट मैं निकालूंगा। ये इसका कलर का लुक बहुत थोड़ा ख़राब लग रहा है गाइस, है ना। ये कलर थोड़ा ख़राब लग रहा है ना। देखिए यहाँ लिखा हुआ है ऑक्टेन जेल और यहाँ लिखा हुआ है ना गाइस। अब देख सकते हैं गाइस, क्लासमेट ऑक्टेन जेल पड़ी है। अब मैं इसे लिख के दिखाता हूँ गाइस। नहीं, पहले इसमें खोल के देखता हूँ। वाह गाइस, ये बहुत अच्छा है इसका। चलिए मैं इसे एक बार कॉपी पे ट्राई करता हूँ लिख के गाइस। और ये मैं अपना स्पाइरल नोटबुक निकाल लेता हूँ गाइस। अब मैं एक और अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ, अब वो आपके लिए सरप्राइज़ है, तो आप ज़रूर देखिएगा। मैं इसे पीछे बैकवर्ड में लिखता हूँ। तो मैं अपने चैनल का नाम लिख देता हूँ। देखिएगा इसमें लिखता हूँ काजू कुमार। फिर पहले लिख लेता, फिर आपको दिखाऊंगा काजू कुमार। और लिख देता हूँ कि ये कौन सा कलर है, क्लासमेट ऑक्टेन जेल।
ऑक्टेन जेल, और ये कौन सा कलर है? येलो। और ये मैं इसको थोड़ा सा वो इंक शेड दिखा देता हूँ कि इसका कैसे है। येलो हो गया है। ये गाइस देख सकते हैं, गाइस ये देख सकते हैं यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है काजू कुमार क्लासमेट ऑक्टेन जेल येलो, और ये बहुत अच्छा भी कलर है गाइस, आप देख सकते हैं। और ये बहुत अच्छा बना। अब मैं यूज़ करूँगा पिंक कलर। ये ज़्यादातर ये गर्ल्स को अच्छा लगेगा, ये पिंक कलर। और गाइस मैं लिखने वाला हूँ वही चीज़ को, और इसका देखते हैं इसका कहता है। गाइस मैं ऐसा करता हूँ सारे पेन से मैं लिख लेता, फिर आपको दिखाता हूँ इनकी हैंड राइटिंग कैसे है। और ये है पिंक। जी गाइस आप देख सकते हैं ये पिंक कलर ऑक्टेन क्लासमेट जेल है, और ये ऑक्टेन जेल यहाँ पे लिखा हुआ गाइस। और ये मैं अगला दिखाता हूँ। ये अब अगला दिखाता हूँ गाइस, ये मेरा सबसे फेवरेट है ऑक्टेन का, ये ऑक्टेन जेल क्लासमेट ऑक्टेन जेल ब्लू कलर में। ये मुझे बहुत अच्छा लग रहा है इसके कलर। देखिए गाइस मैं वही चीज़ को वापस लिखूँगा। देखिए गाइस ये आपका ब्लू कलर भी हो गया क्लासमेट ऑक्टेन जेल। यहाँ देख सकते हैं गाइस, यहाँ क्लासमेट ऑक्टेन जेल, और यहाँ आप देख सकते हैं ऑक्टेन जेल लिखा हुआ। अब अगले कलर से देखते हैं ये, और ये है हम सबका ये ग्रीन कलर। आप देख सकते हैं ये ग्रीन कलर क्लासमेट ऑक्टेन जेल, और यहाँ पे लिखा हुआ है आपका, यहाँ पे आपको लिखा हुआ है ऑक्टेन जेल। ठीक है गाइस, अब मैं इससे भी लिखने वाला हूँ। गाइस मैंने आपको दिखा दिया ग्रीन कलर के। अब मैं लास्ट और ये येलो से लिखने वाला हूँ। इनमें कुल 5 पीसेस होते हैं। गाइस देखिए ये लिखा है यहाँ पे ऑक्टेन जेल, और यहाँ पे लिखा हुआ है क्लासमेट ऑक्टेन जेल। इसकी बॉडी मेरे को अच्छी लग रही है गाइस। और कि गाइस मैं इससे लिखने वाला हूँ
और गाइस मैं अभी कुछ भी ऐसे लिखा हुआ अपने नाम या फिर किसी भी अपने ब्रदर सिस्टर का नाम लिख के मैं उसे मस्त कर तो देखते हैं कि वो मस्त होता है कि नहीं, कितने अच्छे से होता है, मतलब कितने मस्त होता है कि नहीं वो। अगर वो अच्छे से मस्त होगा तो मैं आपको सलाह दूंगा कि ये आप नहीं खरीदिएगा। और गाइस मैं अपना नाम लिखता हूँ। गाइस देख सकते हैं यहाँ थोड़ा सा मस्त हुआ है, थोड़ा सा ही है गाइस। यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ा सा मस्त हुआ है, ये थोड़ा सा मैंने ऐसे ही जल्दीबाजी में कुछ लिखा है गाइस। और ये थोड़ा सा मस्त हुआ है, सिर्फ थोड़ा सा है, देख सकते हैं। अब मैं फिर से कुछ और लिखा हुआ गाइस, तो फिर से ये देख सकते हैं गाइस। मैं ऐसे ही पकड़ूंगा, अब मैं बिठाऊँगा। देखिए गाइस ये ज़्यादा नहीं मिटा, पर ये क्या बोलते हैं, कोई और जेल पेन रहता तो ये बहुत ज़्यादा मस्त होता, पर ये ज़्यादा मस्त नहीं हुआ गाइस, देखिए। और मैं आपको सलाह दूंगा कि आप यही पेन खरीदिएगा। और मैं इसे खोल के भी देखता हूँ कि इसके अंदर कैसे इंक रहते हैं, इंक के। गाइस वाह, तो गाइस देखिए इसमें ऐसे निकलेंगे पूरे सब में। गाइस इसकी बॉडी दिखा देता हूँ। ये छोटा सा ये है गाइस, और एक ये भी है गाइस। ओह गाइस ये इंक है। ओके गाइस अब देखिए। ओके गाइस मैं इसे वापस इसी में लगा देता हूँ। इसमें कुल मिला के आपको 5 मिलेंगे। हाँ, और कुछ दिनों के बाद मैं एक और अनबॉक्सिंग की वीडियो लाऊंगा। गाइस देख सकते हैं ये पेन्स है, देखिए गाइस पेन के हैं। तो देखिए गाइस मैंने इन पांचों से लिखा है काजू कुमार क्लासमेट ऑक्टेन जेल येलो पिंक ब्लू ग्रीन ऑरेंज, ऐसे करके सब में ऐसे मैंने दिया हुआ है। और मैंने इसे मस्ट टेस्ट भी किया हुआ है, तो ये थोड़ा सा ठीक ही है। और मैं अगली वीडियो में इसी से मैं वाटर टेस्ट करूँगा कि इसमें लिखा हुआ था कि ये वाटर प्रूफ जैपनीज़ वाटर प्रूफ इंक है। देखता हूँ ये वाटर प्रूफ से कैसा होता है। तो अगली वीडियो में देखते हैं कि वाटर प्रूफ से कैसा होता है गाइस। तब तक के लिए हम सब वीडियो को चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।